अरे मेरी गाड़ी रेडी हुई कि नहीं? कार वॉश हो गई है, बस पॉलिश लगनी बाकी है। घंटे को बैठ जाओ तुम। अरे यार तुम्हारे घंटे घंटे के चक्कर में देखो मेरा लड़का कितना बड़ा हो गया, एक पेट में है, तीसरे की प्लानिंग चल रही है यार, तुम्हारी गाड़ी नहीं बन के दे रही है। भाईजान एक काम करो, तुम ट्यूशन छोड़ आओ बच्चे को, जब ट्यूशन से आओ तो गाड़ी रेडी मिलेगी, गाड़ी उठा के ले जाइए तुम। तो पैशन प्रो के चक्कर में रंग काला पड़ गया मेरा, समझे? अरे तो फेयर एंड लवली मंगा देता हूँ। जावेद भाईजान को फेयर एंड लवली दे दीजिए। मुझे कुछ नहीं चाहिए, कोई बात नहीं सुननी। अभी मैं आऊंगा, गाड़ी लेके जाऊंगा, गाड़ी रेडी रहनी चाहिए, समझे कि नहीं?